सो गाइस आज की इस वीडियो में पेश करते हैं आईकेल का स्पीकर जो कि ब्लूटूथ होम थिएटर स्पीकर है। गाइस गाइस म्यूज़िक हमारी लाइफों में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है। गाइस गौर कीजिए, किसी ने आज तक ऐसा भी आदमी नहीं मिलेंगे कि जो म्यूज़िक नहीं सुना हो। और साथ ही साथ फाइनली गाइस सारे म्यूज़िक से फ़िदा है एंड सभी को म्यूज़िक सुनना चाहिए। फाइनली आ चुका है मेरा होम थिएटर जो कि 1499 रुपीज़ से मैंने ख़रीदा था इसको। बहुत सारा ऑफलाइन मार्केट में मैंने ढूंढा है होम थिएटर के लिए पर नहीं मिला। मुझे जाके फ़िलहाल अभी अमेज़ोन से ही लेना पड़ा क्योंकि गाइस यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑफलाइन ऐसा मार्केटर है जो इन लोग बहुत ज़्यादा प्राइस बताते हैं और इन लोग बहुत ज़्यादा प्राइस से ही सामान को लाते हैं। और इनमें से मेरे को चाहिए था 1500 रुपीज़ से एक सिंगल रूम के लिए एक होम थिएटर जो चल जाता है। पर गाइस यार बेस्ट होना भी चाहिए होते, स्टाइलिश डिज़ाइन भी चाहिए होते। इसी के साथ सबसे बहुत ज़्यादा रिसर्च करने के बाद फाइंड आउट करने के बाद मुझे मिला है गाइस आईकेल का होम थिएटर जो आप देख सकते हैं। देखने में बहुत ज़्यादा प्यारी लगती है, बहुत खूबसूरत यहाँ पे होम थिएटर आप देख सकते हैं। अब जब भी मैंने लिया था, जब मैंने डिलीवर हुआ था तब इसको खोल के भाई प्यार हो गया इससे। बहुत बढ़िया, बहुत ज़बरदस्त देख सकते हो RGB लाइट के साथ। पीछे देख सकते हैं नीचे, ओ हो क्या बात है गाइस। म्यूज़िक का पागल हूँ, हिंदी, इंग्लिश, डिमासा, बंगाली, असमी सब म्यूज़िक सुनता हूँ मैं। और गाइस अभी आईकेल के साथ होम थिएटर आने के बाद तो बताओ मत, बेस और ज़्यादा बढ़ गया है और मैं खुद को रोक नहीं पा रहा हूँ। डांस तो करना ही बनता है, डांस तो करना ही पड़ता है। इतना हाई स्पीड साउंड, बेस हाई बेस साउंड, मज़ा आ गया गाइस। तो गाइस अभी प्ले करते हैं इसको और आपको सुनाते हैं। तो गाइस मैं अभी प्ले करने वाला हूँ। मज़ा आ गया गाइस, बहुत बढ़िया वोकलिस्ट गान के साथ। ओह गाइस गौर कीजिए, फ्रीक्वेंसी के ऊपर गौर कीजिए कितना सारा ये विजुअलाइजर अप डाउन हो रहा है। यहाँ पे देख लीजिए। भले ही गाइस छोटा है पर एक रूम के लिए बहुत ज़्यादा कवर हो जाते हैं। और ये जो होल दिख रहा है ये साइड, भाई सब बेस बहुत ज़्यादा है। इसको ग्राउंड में जनरेट रखता हूँ मैं, अभी तो बिस्तर के ऊपर रखा हुआ है ये।
सो गाइस आई होप आपको ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगा होगा एंड बहुत ज़बरदस्त प्रोडक्ट है गाइस, आप भी खरीद सकते हो इसको। और गाइस कमेंट करके बताना कैसा लगा एंड लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इसका। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए एंड आपको पता है चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि इतना वीडियो अच्छा वीडियो और भी नेक्स्ट ला के आने वाला हो इसी तरह एक बेहतरीन एपिसोड के साथ। तो टेक केयर, बाय बाय।